बारिश गिर रहा है तो हम लोग पकोड़ा बनाने जा रहा है और सी सो स्केर्ड ये स्टैंडरिंग ना, तो मेरा बच्चा लोग डर रहा है। देखो कैसे शिवरिंग हो रहा है। डैडी का कोई बात नहीं मम्मा, डैडी का कोई बात नहीं। पकोड़ा बनाएगा पकोड़ा। हर में ना इतना ज़्यादा स्टोन गिर, इतना ज़्यादा नहीं, मतलब छोटा छोटा स्टोन गिर रहा है, पर स्टोन गिर रहा है। कुछ रिफाइन भी नहीं है तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ, मतलब मस्टर्ड ऑयल यूज़। कॉफ़ी लो सर जी पीजिए। ये मेरा पकोड़ा हुए था, प्रे नहीं किया अभी तक। अच्छा है पर जाल नहीं है ना, इसलिए इसका मज़ा नहीं।